Suhai Abro marked her debut as a dancer in a theatrical performance, Udaan Se Pehle. Daughter of painter Khuda Bakhsh Abro and writer Atiya Daud, she has been trained under the wing of Shima Kirmani. Passionate about dance, Suhai's talent and grace of expression has caught my eye, and I am now going to meet one of the best Bharatanatyam dancers of our age to learn of what inspires Suhai to be Suhai Abro. Bharatanatyam is a Sanskrit name. It's come from that language. Bha is bhava, which means emotion. Ra is rag, that means melody. Ta is tal, rhythm. And natyam means dance. So it's a very interesting combination, and it makes up a dance form. You know, and I think that's very beautiful. You know, it puts in everything: emotion, music, rhythm, and dance. So भरतनाट्यम की हिस्ट्री कुछ इस तरह से, जैसे कथक जो है वो बादशाहों के लिए उसमें किया जाता था, पैलेसेस में, यू नो, दे डांस फॉर दोज, और अक्सर औरतें डांस करती थीं उनके लिए. तो भरतनाट्यम मंदिरों में किया जाता था, एंड दीज वुमेन वर नॉट ट्रीटेड एज प्रोस्टिट्यूट्स, लेकिन उस वक्त उनको ऐसे ही समझा जाता था, डांस को अच्छा नहीं समझा जाता था. After many years, you know, people like Rukmini Devi, who's a modern classical dancer, she came in around 1920s, and she discovered this dance form as a proper art form. You know, Bharatanatyam, she said it's a proper art form, and we need to do this. You know, so usko unhone zyada stylize kiya, and she made it into a, not just her, many other dancers came. और उसको रिस्पेक्ट दी गई उस किस्म की. भरतनाट्यम में अक्सर हिंदू माइथोलॉजी का यूज़ किया जाता है, बिकॉज़ भरतनाट्यम इज़ अ डांस फॉर्म, यू कैन यूज़ इट एनी वे. यू नो, उसको हम किसी भी इमोशन को एक्सप्रेस करने में कर सकते हैं. भरतनाट्यम इज़ अ वेरी वेरी डिफरेंट डांस फॉर्म, इन द सेंस दैट यू बेंड ऑन, यू नो, योर नीज आर बेंड, योर थाइज नीड टू बी वेरी स्ट्रांग. Your arms and everything, they're straight, for example. See that thing in the elbows. Kathak is very soft, you know, your hands move like that. And for example, all these mudras, you know. So these things are, for example, I think I told you that, for example, you're picking up a necklace and you put it like that, you know, ya ye bali pehen rahe, ya ye karke ghungat, you know, so they're little things like that. But Bharatanatyam is quite harsh. It comes from South India, and geography is always a very important part of any art form. South India is a very, if you've heard their language, it's very fast, and even the way those people speak, you know, South Indians, you know, their necks move like that. So this thing in Bharatanatyam is very much. It's known as a masculine dance, so it's quite harsh. A bit aggressive, but at the same time very lively, and that's, you know, that's what attracted me towards it. It's a very attractive sort of, it's very colorful, the costumes, the jewelry, it's larger than life, you know, big exaggerated makeup, everything. I formed this group about 3 years ago. It's a live music and dance group.
But before forming it, I had actually wanted to do a performance based on my mother's poetry. My mother's name is Atiya Daud, and she's a poetess and a writer. So मुझे उनकी शायरी पे बहुत शौक था कि मैं कभी डांस करूं और मुझे लाइव म्यूज़िक चाहिए था. उस वक्त मैंने कोई ग्रुप का नहीं सोचा था. सो एज अ वेरी गुड टैलेंटेड म्यूजिशियन एहसन बारी, सो आई कॉन्टैक्टेड हिम एंड वी डिसाइडेड टू डू दिस टुगेदर. ही इज़ अ म्यूज़िक, ही प्लेड द रोल ऑफ म्यूज़िक डायरेक्टर. तो हमने साथ काम शुरू किया. हमने काफ़ी सारी शायरी लेके हमने एक थिएट्रिकल डांस परफॉर्मेंस बनाया एंड उसमें हमने नरेशन भी डाला. हमने उसको म्यूजिक इन इट एंड द डांस परफॉर्मेंस वाज सोलो, 60 मिनट सोलो डांस परफॉर्मेंस. तो वो करते करते फिर हमारी सबकी अंडरस्टैंडिंग बन गई और वी फॉर्म्ड अ ग्रुप कॉल्ड निरित ताल. एंड निरित इज़ अ संस्कृत वर्ड फॉर डांस, ताल इज़ रिदम और म्यूजिक. सो यू नो दिस वाज आवर पॉइंट टू हैव अ लाइव म्यूजिक एंड डांस ग्रुप. तो उड़ान से पहले नाम था हमारा उस परफॉर्मेंस का. उड़ान से पहले मेरी अम्मी की शायरी भी है, पोइट्री है जिसका नाम है ये. तो दिस वाज बेस्ड ऑन विमेन इश्यूज. माय मदर इज अ फेमिनिस्ट राइटर, फेमिनिस्ट पोएट एंड एवरीथिंग दैट वुमन गोज थ्रू, यू नो स्पेशली इन आवर सोसाइटी. देयर इज वायलेंस, देयर इज रेप, देयर सो मेनी थिंग्स और जस्ट आइडेंटिटी इशूज. You know, every woman in our society goes through that all over the world, you know. So this is what we worked on. It was very special for me, especially because it was my mother's poetry. और बचपन से ये मैं सुनती आ रही थी उनकी शायरी को और वो किस तरह से इन चीज़ों को महसूस करती है, यू नो. तो कितनी दफ़ा डांस करते करते उनकी शायरी पे मुझे रोना आ जाता था स्टेज पे, यू नो. सो इट मेंट अ लॉट टू मी. एंड देन दिस गर्ल सारा हैदर, who's our female vocalist, our lead female vocalist, and she also narrated. So usne bhi itni zyada emotions ke saath, you know, all of us were really into it. So the music, to the narration, poetry, all the instrumentalists, it was a wonderful experience. And you know, that's how we formed the group. मैंने झोली में भरने वाले सखी के दरबार में मजावर बनकर अपना आप तो निछावर कर दिया. अम्मा, मुझे मोहताजी की कैसी खुट्टी पिलाई है जो सब अजा सलामत होने के बावजूद काबिले रहम दिखाई देती. ये देखो मेरा हाथ कुंडी तक जा पहुंचा है. अब्बा के आंगन में रखे पिंजरे से अपना जहन आजाद कराए ले जा रही हूं. मुझे अगर याद करो और मेरे लिए कुछ करना चाहो तो सूरज के बावजूद अंधेरों में रहने के जवाब पर कुछ सोचना. डांस हैज ऑलवेज बीन माय फर्स्ट प्रायोरिटी एंड एक्टिंग केम एज अ हॉबी. मतलब इवन व्हेन आई वाज 9 years ओल्ड आई हैड मेड अ डिसीजन दैट आई एम गोइंग टू बी अ डांसर, आई एम गोइंग टू बी अ परफॉर्मिंग आर्टिस्ट. यू नो, एट द एज ऑफ 9 आई न्यू दैट. But I started acting when I was around 11, 12 years old. So, because I do very little television work, and I'm not into commercial work because it's difficult for me. You know, I can't go into that. So, acting and dance, because all of ये होता है कि acting की shoots जिस तरह की, you know, we all know what shoots are like. रात को 4-4 बजे हम घर आ रहे होते हैं. जाहिर है फिर थक जाते हैं. फिर 12 बजे हम उठते हैं दोपहर को, तो पूरा स्केड्यूल ख़राब हो जाता है. लेकिन मतलब उस छोटे से टाइम फेज के लिए जो है, टाइम पीरियड के लिए एक्टिंग जब हो रही होती है उस वक्त शायद थोड़ा सा डांस डिस्टर्ब होता है मेरा. वैसे आज सच नहीं होता, मैं होने नहीं देती बिकॉज डांस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मी. एक वक्त आया था अभी व्हेन आई वाज शूटिंग फॉर दिस सीरियल और उस वक्त मेरी एक डांस परफॉर्मेंस भी आने वाली थी. तो मैं सुबह को जाती थी एंड मैं शूट पे जाती थी, फिर वापस आके मैं पूरी रात अपनी रिहर्सल करके देन अगेन आई गो फॉर द शूट. सो कभी मुझे उससे कोई कॉन्फ्लिक्ट हुआ नहीं है, ना ही मैं होने देती हूँ.
I'll tell you, dance जब मैंने शुरू किया था ना तो आई मीन आई हैव ऑलवेज बीन एन एक्सप्रेसिव चाइल्ड, लेकिन इतने सारे लोगों के सामने एक्सप्रेस करना एक बहुत मुश्किल बात होती है और अक्सर लोग वो नहीं कर पाते. तो और स्पेशली डांस में बिकॉज इट्स लार्जर देन लाइफ, यू नो, बहुत ज़्यादा एग्जैजरेटेड एक्सप्रेशन होते हैं, आपकी बॉडी लैंग्वेज, एवरी थिंग. अगर रोना है तो यू नो देयर इज दैट, देयर इज हर्ट, देयर इज एंगर, एवरी थिंग. तो और शुरू में मैं डरती थी, मैं स्टेज पे बस सीरियस आके खड़ी होके हैप्पी डांस भी होता था, मैं इतनी बुरी शक्ल बना के करती थी बिकॉज आई वाज स्कैर्ड, यू नो. आई थिंक एवरी वन स्कैर्ड ऑफ एक्सप्रेसिंग देमसेल्व्स. जैसे हम रोते नहीं किसी के सामने क्योंकि ये होता है लोग क्या सोचेंगे. तो उससे मैंने ये बहुत सीखा डांस से कि अपने आप को एक्सप्रेस कैसे करना है. व्हेन आई केम इनटू एक्टिंग तो दैट रियली हेल्प्ड मी बिकॉज आई वाज बाय दैट टाइम आई वाज गुड विद एक्सप्रेशंस, आई हैड अंडरस्टूड हाउ टू एक्सप्रेस माई सेल्फ. और उसके अलावा डांस बॉडी लैंग्वेज इतना सिखाता है कि किस तरह से आपको अपनी मूवमेंट करनी है. You know, dancers are very aware of their bodies. Like, even right now, I know how my toes are moving. I know where my fingers are going. So, you know, we're aware of each and everything. So, body language, facial expressions, how to use your facial muscles, you know, your forehead, your lips, your eyes, everything. So, that really helped me. Lekin ek ye cheez hai jaise modeling se acting mein aana ya dance se acting mein aana, kyunki dialogues nahi hote. तो आई डोंट थिंक एवरी वन कैन डू इट. मेरे लिए भी मुश्किल था डायलॉग बोलना, डायलॉग डिलीवरी किस तरह से. फिर उसके लिए मुझे ये चैलेंज था कि अपनी आवाज़ को मुझे किस तरह से आवाज़ में एक्सप्रेशन कैसे लाना है. तो आई थिंक दैट वाज़ दी ओनली चैलेंज फॉर मी, लेकिन डांस रियली डिड हेल्प. वरना मेरा कद इतना ऊँचा हो गया है, मैं अब इस तक खुद पहुँच सकती हूँ. माँ, मुझे माफ कर देना, मैं तुझे छोड़कर जा रही हूं क्योंकि मैं अपनी बेटी को तारीकी में ठोकरें खाते नहीं देख सकूंगी. माँ, मैं कोई कुतिया तो नहीं जो एक निवाले की खातिर बाप भाई ससुर शौहर और बेटे के मुंह को तकती रहूं, लौटती रहूं उनके कदमों में. माँ, ये निवाला मुझे पेश न कर जो तुझको भी खैरात में मिला. अब्बा की वरासत की चौथाई और शोहर के हक मेहर के एहसान का पत्ता अपनी गर्दन से निकालना चाहती. Actually, this is the first dance style that I started learning, and I was 7 back then. So it was easier to, you know, kind of absorb it physically and mentally. So, I mean, any dance form that you learn for the first time is tough, but Bharatanatyam in particular was not that tough in the sense because I was 7. You know, a 7-year-old can do anything. You know, and I had started, my teacher had started teaching us yoga then. So it wasn't that tough. But if you start learning this dance form at the age that we are now, you know, or around 15, even 10, then it gets really tough. Oh,
There's one incident that has been, you know, very important for me, and I'll always remember that. When I was dancing with Chimaji's group, I was the youngest out of all the other dancers, and also I was very pampered at my place and in Chimaji's whole group because I was the youngest, you know, and I didn't know how to play with dupattas or tie knots or my shoelaces, nothing, you know, I didn't know all these things, and I couldn't do my own makeup. तो ये था कि परफॉर्मेंसेज में रिहर्सल्स पे तो जो बड़ी लड़कियां थी थोड़ी मुझसे वो मेरी मदद कर लेती थी ना, मेकअप कर लिया या जो नाड़ा होता है स्कर्ट का वो बांध लेती थी, लेकिन खुद तो मुझे नहीं आता था. अब लास्ट दिन पे ये हुआ जो फाइनल परफॉर्मेंस थी, वी हैड टू बिकॉज इट वॉज अ डांस बैले, तो देयर आर नो ब्रेक्स इन इट, राइट. तो हमें फ़ौरन जाके बैक स्टेज चेंज करना था, स्कर्ट पहनना था, ईयर रिंग्स पहनने थे बड़े बड़े, हैवी ज्वेलरी, मेकअप पूरा भी ठीक से करना था, हेयर स्टाइल चेंज करना था, एंड वी हार्डली हैड अबाउट 5 मिनट्स फॉर दैट. तो यू नो लास्ट मिनट आई कुडंट टाई माई स्कर्ट, यू नो आई जस्ट डिडंट नो हाउ टू डू इट, और मैं सारी लड़कियों को कह रही थी प्लीज़ यू नो हेल्प मी विद दिस, एंड दे गॉट एंग्री, यू नो दे इन फैक्ट सम ऑफ देम स्क्रीम्ड एट मी, व्हाई कांट यू डू इट योरसेल्फ, एंड आई गॉट स्केयर्ड. सो फाइनली जब टाइम आया अंदर जाने का स्टेज पे, so I just decided to you know move on and just do it, and I held my skirt and I went dancing inside holding my skirt, and it was very embarrassing because usme jo movement thi haathon ki, we had to do this, main ek haath se pakdi hui thi aur ek haath se kar rahi thi, and all the other girls were doing their own thing. So when I got there, I kept holding my skirt, then at one point we had to put our arms up, and without thinking I just did that and my skirt came off, but thankfully I was wearing my leggings inside, so my skirt came off and all the girls on the stage were laughing and I was just so embarrassed. Then my teacher Shima ji, she came dancing and you know she put my skirt up and she started tying the knot, and both of us you know kind of covered it up, we started dancing and we laughed, and then the audience clapped. इट्स वेरी अपसेटिंग. द थिंग इज़ कि पाकिस्तान में इतने, आपने जैसे कहा कि इतने कम डांसर्स हैं, तो मुझे नहीं पता किस तरह से क्यों होता है, लेकिन आई थिंक यू नो सारे जितने भी मोस्ट डांसर्स ओवर हियर हैव दिस थिंग, एवरीवन सेज कि सिर्फ मैं ही डांस करता हूँ या मैं ही डांस करती हूँ या सिर्फ मेरे स्टूडेंट्स हैं या सिर्फ मैं करती हूँ. तो शायद कभी ना कभी मेरे मुंह से भी ऐसा निकल जाता होगा, क्योंकि कोई है ही नहीं. फॉर एग्जांपल इन इंडिया और इन श्रीलंका और एनीवेयर एल्स इन द वर्ल्ड देयर सो मेनी डांसर्स, एवरीवन रिस्पेक्ट्स ईच अदर, लेकिन यहाँ पे जो हमारी आवाम भी है वो भी सिर्फ एक ही जो डांसर होता है उन पर इतना ज़्यादा उनको अटेंशन, इतनी ज़्यादा वो देते हैं कि फिर दूसरा आदमी यही समझता है कि बस इट्स जस्ट मी. बट आई ऑनेस्टली डोंट नो द रीज़न वाई दिस हैपन्स, बट ऐसा होता है, जेलिसी है और कंपटीशन नहीं है इसीलिए जेलिसी है. तो यू नो इट अपसेट्स मी एंड आई थिंक इट अपसेट्स एवरी यंग पर्सन, बट अ लॉट ऑफ द यंग डांस इज ऑल्सो लाइक दैट, यू नो, एंड आई एम नॉट सेइंग आई एम नॉट लाइक दैट, आई प्रोबेबली मस्ट हैव, यू नो आई मीन जस्ट द फैक्ट दैट यू आर इंटरव्यूइंग मी, यू नो आई हैवंट डन एनीथिंग, देयर आर सो मेनी अदर एक्सपीरियंस डांसर्स आउट देयर, दे प्रोबेबली फील दैट आई एम डूइंग दिस सेम थिंग, आई हैव द सेम एटीट्यूड. So I just don't know how to think or feel about it.
I'm a very short-tempered person, and people think that's not true. लेकिन आई थिंक ओवर द इयर्स डांस से ही मुझे बहुत हेल्प मिली है. इवन विथ माई बॉडी लैंग्वेज, आई वॉज अ वेरी सॉर्ट ऑफ क्लम्जी गर्ल. आई यूज टू सिट लाइक दिस एंड आई वॉज वेरी फैट एंड आई यूज टू गेट एंग्री. गुस्सा मुझे बहुत आता था, आई रिमेम्बर. लेकिन डांस से आहिस्ता आहिस्ता आई हैव काम डाउन, यू नो. ऑल्सो ओवर द इयर्स यू एक्सपीरियंस मैनी थिंग्स इन योर लाइफ, तो बट डांस हैज़ जस्ट काइंड ऑफ काम्ड मी डाउन. जस्ट नॉट जस्ट डांस, बिकॉज योगा, बिफोर वी स्टार्टेड डांसिंग वी यूज टू डू योगा एंड म्यूजिक डांस, एंड बिकॉज इट्स क्लासिकल, यू नो, यू नीड पेशेंस फॉर दैट. सो अनलाइक रॉक म्यूजिक, सो दैट हेल्प मी. दिस पर्टिकुलर जॉनरा भरतनाट्यम, नॉट मैनी पीपल आर टीचिंग दैट एक्सेप्ट माई टीचर शीमा किरमानी एंड इंदू मिठा, हु इज़ बिन टीचिंग दिस फॉर अ लॉन्ग टाइम. इंदू मिठा लिव्स इन इस्लामाबाद, सो एंड शीमा जी इज़ इन कराची. सो आई थिंक एनी वन हु वॉन्ट्स टू लर्न दिस डांस फॉर्म, दे शुड जस्ट सिंपली गो टू शीमा जी इन कराची और इंदू मिठा जी इन इस्लामाबाद. सो यू नो दे आर द बेस्ट पीपल फॉर दिस. देव दे ऑल्सो टीच, मतलब शीमा जी ऑल्सो टीचेज कथक एंड उडिसी, and Indu Mitha ji is focused on just Bharatanatyam. So you know there are these two people and they're wonderful teachers.